हेलो दोस्तों। आज हम एक्टिव पैसिव वॉइस के कुछ क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे जो डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए हैं। आइए देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, बोथ हिज पेरेंट्स अप्रूव ऑफ हिज डिसीजन। इसे पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करने के लिए इसमें सब्जेक्ट के साथ वाज प्लस V3 का यूज करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, हिज डिसीजन वाज अप्रूव्ड बाय बोथ हिज पेरेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, यू मस्ट कीप योर प्रोमिसेस। इसे पैसिव में कन्वर्ट करने के लिए इसमें सब्जेक्ट के साथ मॉडल वर्ब यानी कि मस्ट प्लस बी प्लस V3 का यूज करेंगे। इसे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, योर प्रोमिसेस मस्ट बी केप्ट। नेक्स्ट, द स्विस रिगार्डेड हिम एज एन इम्पोस्टर एंड कॉल्ड हिम अ विलेन। इसे पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करने के लिए सब्जेक्ट के साथ वाज प्लस V3 का यूज करेंगे। इससे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, he was regarded as an impostor and was called a villain by the Swiss. Next, I didn't speak even a single word in the meeting. इसे पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करने के लिए सब्जेक्ट के साथ was प्लस नॉट प्लस V3 का यूज करेंगे। इससे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इवन a single word was not spoken by me in the meeting. Next, did he plan an excursion to mountains? जिस भी क्वेश्चन में डू, डस, डिड, एम, आर, इज, वाज, वेयर, हैव, हैज तथा हैड से प्रारंभ होता है, वैसे क्वेश्चन को यस नो क्वेश्चन कहते हैं। इस तरह के क्वेश्चन को पैसिव वॉइस में बदलने के लिए पहले वाज लगाते हैं, फिर सब्जेक्ट प्लस V3 का यूज करते हैं, जिससे इसका करेक्ट आंसर हो जाता है, वाज an excursion to mountains planned by him. Next, that too many cooks spoil the broth is known to all. इसे पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करने के लिए सब्जेक्ट के साथ V3 का यूज करेंगे, जिससे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऑल नॉन दैट द ब्रोथ इज स्पॉइल्ड बाय टू मेनी कुक्स। नेक्स्ट, सीता लर्न्स हर लेसन डेली। इसे पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करने के लिए सब्जेक्ट के साथ आर प्लस V3 का यूज करेंगे, जिससे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हर लेसन्स आर लर्न डेली बाय सीता। काइंडली ऑफर योर रिमार्क्स। इस तरह के क्वेश्चंस में पैसिव वॉइस बनाने के लिए दिए गए सेंटेंस में यू आर रिक्वेस्टेड टू से स्टार्ट करते हैं। इसमें प्लीज या काइंडली को हटाकर बाकी को यू आर रिक्वेस्टेड टू के बाद जोड़ देते हैं। इससे इसका करेक्ट आंसर हमारा बन जाता है, यू आर रिक्वेस्टेड टू ऑफर योर रिमार्क्स। आवर व्हीकल हैड बीन स्टोलन फ्रॉम आवर गैरेज बाय द सेम बर्गलरी टीम। इसे पैसिव वॉइस बनाने के लिए सब्जेक्ट के साथ हैड प्लस V3 का यूज करेंगे, इससे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, द सेम burglary team had stolen our vehicle from our garage. Next, Rajesh could not complete his paper because he had a headache. इसे पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करने के लिए सब्जेक्ट के साथ मॉडल ऑक्सिलरी यानी could प्लस नॉट प्लस बी प्लस V3 का यूज करेंगे, जिससे इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजेश पेपर could not be completed because he had a headache. Thank you.